स्केच या पोर्ट्रेट्स बनाने की जब हम बात करते हैं तो अलग अलग टाइप्स ऑफ पेंसिल्स और शीट्स की जरूरत होती है। लेकिन बेंगलुरु के रहने वाले गुरुमूर्ति जी ने तो गजब का कीर्तिमान हासिल किया है। कोई इंसान भला पुराने टाइपराइटर से कैसे स्केच बना सकता है? ये इतने कठिन काम को इतनी परफेक्शन के साथ अंजाम देना आसान बात नहीं है, क्योंकि टाइपराइटर में कोई बैक स्पेस नहीं होता। तो अगर जरा भी गलती हुई तो पूरा स्केच खराब। अक्टूबर 2020 में ये नजर में आए तब जब इंडियन एयरफोर्स पायलट अभिनंदन वर्तमान का इन्होंने स्केच बनाया, वो भी उनके कड़क मूंछों के साथ। इंडिपेंडेंस टाइम में गुरुमूर्ति जी ने भारत माता का स्केच बनाया, कोरोना को मारते हुए। गुरुमूर्ति जी का एक सपना है कि उन्हें गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज कराना है। बेस्ट ऑफ लक गुरुमूर्ति जी।